नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल वंदनास किचन में स्वागत है। अभी सर्दियों का मौसम चल रहा है। अलसी हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। तो अलसी का लड्डू सर्दियों में बहुत फ़ायदा करता है। अलसी, गोंद, गुड़ और घी, इन सब चीज़ों से हम आज लड्डू बनाएंगे। तो देखते हैं हमें किन किन चीज़ का ज़रूरत है और उसका मात्रा क्या है। तो ये हमारा 1 किलो अलसी है, ये आधा किलो गोंद है। आप चाहे तो आधा किलो गोंद भी डाल सकते हैं, नहीं तो 250 ग्राम भी चलेगा। गोंद अपने हिसाब से डालें, आप अपने इच्छा पसंद से डालें कितना डालना है आपको। और जैसे कि 1 किलो हमारा अलसी है तो आधा किलो जैसा घी लगेगा, घी, और 1 किलो जैसा ही गुड़ है, गुड़ का ज़रूरत पड़ेगा। तो 1 किलो अलसी, आधा किलो गोंद और आधा किलो घी और 1 किलो गुड़, 2 कटोरी काजू है, बादाम भी डाल सकते हैं आप इसमें। ड्राई फ्रूट्स अपने इच्छा अनुसार डालिए, ज़्यादा भी डालिए कम भी डालिए, कोई दिक्कत नहीं इसमें, पर थोड़ा बहुत ड्राई फ्रूट्स इसमें पड़ता है। तो हम इन सब चीज़ को पहले रोस्ट करेंगे। तो चलिए अब हम अलसी को भूज लेते हैं, रोस्ट कर लेते हैं। अब हम अलसी को रोस्ट कर लेते हैं। तो उसको ऐसे ही कढ़ाई में बिना घी का, बिना तेल का ही कढ़ाई में डाल देंगे और अब हम अलसी को भूज लेंगे, रोस्ट कर लेंगे। अच्छी तरह से सेकना है अलसी को। अलसी हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, ये हमारे बालों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। बहुत तरीक़ों से अलसी का उपयोग करते हैं खाने पीने में। ये सब्जी में भी डलता है तो बहुत ही टेस्टी बन जाता है सब्जी। देखिए अलसी हमारा फ्राई हो रहा है, ये आवाज़ हो रहा है। ये जब आवाज़ अलसी का बंद हो जाएगा तो हमारा अलसी रोस्ट हो जाएगा। इसी तरह से हमको सारा अलसी को रोस्ट कर लेना है। देखिए इस तरह से हम सारे अलसी को रोस्ट करके रख लिए हैं। हमारा अलसी रोस्ट हो गया है। अब हम ये ठंडा हो जाएगा तब इसको मिक्सर में पीस लेंगे। अब कढ़ाई में घी डाल दिए हैं, जितना भी ड्राई फ्रूट्स है सबको हम घी में रोस्ट कर लेंगे। इसको भी आप चाहें तो ऐसे ही रखें, नहीं तो मिक्सर में हल्का सा ग्राइंड कर दें। पहले काजू बादाम जो भी है आप सबको घी में ऐसे रोस्ट कर लें, उसके बाद फिर मिक्सर में दरदरा पीसें। ड्राई फ्रूट्स को दरदरा पीसना है और अलसी को एकदम महीन पीसना है। ये हल्का लाल रंग का हो गया है। अब हम सारे काजू को घी से निकाल लेंगे। अब हम जितना भी गोंद है उसको घी में फ्राई करेंगे। घी गरम हो गया है हमारा, इसमें थोड़ा थोड़ा गोंद डालेंगे। हमारा गोंद पूरा फूल गया है। अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे। 200 ग्राम जैसे रवा डालना है। रवा को घी में भूज के और इस मिश्रण में डालना है। इस तरह से अलसी को पीस लेना है बारीक। अब हम लड्डू बनाएंगे। देखिए काजू जो रोस्ट किया हुआ था उसको हमने मिक्सर में ग्राइंड कर लिया है। थोड़ा दरदरा ही ग्राइंड करना है। और जो सूजी था उसको भी हम लोग घी में अच्छे से रोस्ट करके इसमें डाल दिए हैं। अब हम गुड़ का पाक बनाएंगे। अब हम ये 1 किलो भर जैसा गुड़ है, इसको हम गुड़ का पाक बनाएंगे। गोंद को जो हम लोग फ्राई करके रखे इसको हम मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। देखिए इस तरह से गुड़ को एकदम अच्छे से पिघलाना है। तो हमारा गुड़ तो गीला ही था। अगर आपका गुड़ गीला नहीं है तो आप उसको अच्छे से तोड़ लीजिए। गुड़ को एकदम महीन करके तोड़ के फिर थोड़ा सा पानी डाल के हल्का सा
जैसे आधे गिलास से भी कम पानी डाल करके फिर उसमें गुड़ डाल दें। और अब इस गुड़ को एकदम धीमे आंच पे हमको पकाना है और एक तार का पाक बनाना है। देखिए इस तरह से हमारा ये तार बन गया है। देखिए एक तार बन रहा है, तो एक तार का ये चाशनी बन गया। अब हम गैस को बंद कर देंगे। इस तरह से सारे सामग्री को एक साथ मिला लेना है और जो अब ये गुड़ का चाशनी है इसको थोड़ा थोड़ा डालेंगे और मिलाएंगे और मिला के फिर लड्डू बना लेंगे। इस तरह से सारे सामग्री को मसलना है और मसलने के बाद हम इसका लड्डू बना लेंगे। इस तरह से हमें सारे सामग्री को धीमे धीमे थोड़ा थोड़ा करके इसमें चाशनी मिलाएंगे और फिर हम लड्डू बना लेंगे। देखिए हमारा अलसी का लड्डू बनके तैयार हो गया है। तो आप भी इसी तरह से बनाइए, खाइए और अपना अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। दोस्तों ये अलसी का लड्डू बहुत ही फायदेमंद लड्डू है। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर से ज़रूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए।